अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर जुनैरा इलियास हाज़िर हूँ आज एक नई वीडियो के साथ अपने यूट्यूब चैनल से हेल्दी लाइफ विद डॉक्टर जुनैरा। आज की वीडियो मैं बनाऊंगी अपने उन पेशेंट्स के लिए, अपने उन व्यूअर्स के लिए जिनको खांसी और फिर बलगम वाली खांसी की बहुत बड़ी शिकायत है। और जब भी आप अपने अपने इर्द गिर्द में भी देखते होंगे कि ये जब भी आपको मसला मिलेगा ना, तो यही कि ये क्रॉनिक है, बहुत देर से है, बहुत सालों से है, बहुत अरसे से है कि हमारी खांसी ठीक नहीं होती और बलगम बहुत ज़्यादा होता है। तो इसके लिए आज आपको मैं बताती हूँ बहुत आसान सा हल। और वो हल तब आप इससे निजात तब मिलेगी आपको, आप तब क्योर हो सकेंगे कंप्लीट कि जब आप इसको अमल करेंगे, इसको फॉलो करेंगे। ऐसे 2 से 3 दिन करने के बाद जब छोड़ दिया जाता है तो फिर जब भी मिलेंगे तब भी वही मसला रहेगा कि ख़त्म नहीं हुआ। तो वो ख़त्म इसलिए नहीं होते हैं कि आप उसको कंप्लीट नहीं करते, आप फॉलो नहीं करते हैं, उस पर मुस्तकिल मिजाजी पे अमल नहीं करते, तो इस वजह से ऐसा होता है। और फिर वही शिकायत इतने मतलब आप 1 साल तकलीफ़ बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन 1 महीना की जो है ना वो तहम्मुल मिजाजी के साथ, बर्दाश्त के साथ और थोड़ी सी एफर्ट के साथ उस पर अमल नहीं करते। तो अब आपने ऐसा नहीं करना, आपने इस पे अमल करना है। तो इंशाल्लाह फिर देखें, फिर आप मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि इंशाल्लाह ताला ज़रूर आपकी खांसी और स्पेशली बलगम वाली खांसी का जो है ना वो कंप्लीट ख़ात्मा हो जाएगा। और आप आराम से, अगर आपका प्रोफेशन ऐसा है जैसे टीचर हैं, बोलना होता है, तो आपको किसी किस्म की कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखें, इसके लिए जो चीज़ें हैं वो है, एक हल्दी है, दूसरा है देसी अजवाइन और तीसरा है नमक। ये ऐसी चीज़ें हैं जो हमें नॉर्मल में, घर में, किचन में आसानी से मिल जाती हैं और मेरे ख्याल में हर घर के किचन में मौजूद होंगी। तो इसके लिए आपने तीनों ही चीज़ों को जो है ना, जैसे हल्दी है वो आप अंदाज़न में आपको जैसे 1 चम्मच ले लें, ऐसे देसी अजवाइन है 1 चम्मच ले लें, और नमक ले लें आप आधा चम्मच। तो अगर आपको बीपी का इशू है तो आप नमक जो है और भी कम कर सकते हैं या उसको स्किप भी कर सकते हैं अगर आप हाइपरटेंशन के पेशेंट हैं। फिर आप उनको तवे पे भून लें और फिर उसके बाद उनका पाउडर बना लें। अब इस पाउडर को जो है ना आपने चाय के साथ, कहवे के साथ या गर्म पानी के साथ जो है ना आप दिन में 3 से 4 बार इस्तेमाल करेंगे और सिर्फ 1 चुटकी लेंगे। जैसे आपने थोड़ा सा बस उसको लेना है, इस तरह आपने फिर अब देखें उसको कितना लेना है, कब लेना है, वो भी आपको बता देते हैं। आपने फर्स्ट वीक में, फर्स्ट जो वीक है या फर्स्ट 10 डेज़ जो है ना, आपने समझे दिन में उसको 4 बार लेना है। आपने सुबह, दोपहर, शाम और रात को सोते वक्त आपने उसको लेना है। इसी तरह गर्म पानी के साथ, कहवे के साथ या चाय के साथ। फिर नेक्स्ट 10 डेज़ या नेक्स्ट वीक आप उसको जो है ना वो फिर 3 टाइम कर देंगे। फिर उसके बाद आप उसको 2 टाइम कर देंगे और नेक्स्ट 10 डेज़ आप उसको दिन में 1 बार ले लिया करेंगे। फिर ऐसे आप कभी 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 ले लिया, कभी छोड़ दिया, इस तरह आप इस तरह जो है देखें। अगर आपकी पिछले 3 साल का मसला हल नहीं हुआ तो आप ऐसे 3 महीने करके देख लें। आप ऐसे फिर आहिस्ता आहिस्ता कभी ले लिया, कभी नहीं लिया, ऐसे। इसके अलावा जो आपने हमेशा साथ में गरारे करने हैं, ऑयली और फ्राई चीज़ें बिल्कुल छोड़ तो नहीं सकते, लेकिन जब भी खाएं तो उसके फ़ौरन बाद जो है ना आप फिर ज़रूर गर्म कहवा या गर्म पानी या फिर गरारे कर लें तो बहुत अच्छा होगा, इससे गला साफ़ रहता है। ये सारी चीज़ें अगर आप करेंगे तो इंशाल्लाह फिर देखें, आप करेंगे और फिर मुझे कमेंट्स में बताएंगे कि कितना आपको फ़ायदा होगा इससे। इंशाल्लाह मैं 100% कह रही हूँ आपको, तो आप इस पर अमल करें और फिर देखें आपका इतना बड़ा मसला कैसे आसानी से हल हो जाएगा कि आपने इसको इसी तरह इस्तेमाल करना है। तो आपका गला बिल्कुल ठीक हो जाएगा, आपकी बलगम ख़त्म हो जाएगी और आप आराम से, सुकून से आप बात कर सकते हैं। वरना बहुत आपको बहुत अजीब लगता है ऐसे जब बात करते हुए बार बार गले में जो है ना वो बलगम आ रही होती है, तो और अच्छा नहीं लगता। तो इंशाल्लाह ये ऐसा नहीं होगा। उम्मीद करती हूँ आप सब इस पे अमल करेंगे और फिर मुझे बताएंगे भी। आप सब अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।